यहाँ पे जो खैमा बस्तियाँ लगाई गई हैं, ये वो सैलाब ज़दगान हैं जो अपने घर बार वाले थे, अपने जिनके पास खाने पीने के लिए वाफर मिकदार में राशन भी मौजूद था। अब ये देख सकते हैं टूटी फूटी चारपाइयाँ, टूटे फूटे खेमे और छोटा सा एक कमरा। ये एक खेमा है जिसमें ये फैमिली के साथ 8-8 लोग रह रहे हैं और इनको 3 वक्त का खाना गवर्नमेंट की जानब से दिया जा रहा है। इनके पास पकाने के लिए कोई इंतजाम नहीं है। इन खेमा बस्तियों में ये लोग मौजूद हैं और हमने यहाँ पे इनसे बात भी की है। इनका जो सारा सामान था वो दरिया बुर्द हो चुका है, ये इनकी फसलें डूब गई। वो सामने मैं आपको दिखाऊंगा। ये मासूम बच्चे, अब इनके पास पहनने के लिए साफ कपड़े भी नहीं बचे, इनके लिए पीने के लिए साफ पानी नहीं है, इनके जूते नहीं थे। जूते तो आज इंतज़ामिया की जानब से इनको मिले हैं। मज़ीद इनकी जानब से ये अपील की जा रही है कि इनके बच्चों के लिए कपड़ों का एहतमाम भी किया जाए। तो अभी दरियाए सतलुज हैड सुलेमानकी के मुकाम पर एक मेडिकल कैंप लगा हुआ है, जिसमें जो फ्लड रिलीफ कैंप है, जिसमें इनके जानवरों के लिए चारा भी मौजूद है, इनके लिए वहाँ पर मेडिसन भी मौजूद है और इनके जानवरों के लिए जो है वो वैक्सीनेशन भी मौजूद है वहाँ पे। तो ये देख सकते हैं कि ये हालात हो जाते हैं सैलाबी इलाके में रहने के बाद। तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, हवेली लखा महफूज है। दिरंगे वाला बंद हमने वहाँ पे विजिट किया, वहाँ पे पानी की सतह काफ़ी नीचे है। जो लोग हमने अफसरान से बात भी की है, यहाँ पे जो लोग रास्ते में बैठे हैं, जिनकी मदद नहीं हो रही, जिन तक रेस्क्यू नहीं पहुँच रही, वो कहते हैं जी हम तक कोई पहुँचा नहीं अभी तक। तो इनसे मैंने बात की है, तो कमोबेश 160 खेमे लगाए गए पूरे इलाके में, क्योंकि हज़ारों एकड़ फसलें डूबी हैं, सैकड़ों घर ज़मीन बुर्द हुए, दरिया की नज़र हो गए हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये छोटे छोटे कैमे हैं जिसमें 1 या 2 चारपाई बड़ी मुश्किल से आती है और इन लोगों के हमने व्यूज़ भी लिए हैं। तो इनका सब कुछ पानी की नज़र हो गया, इनके पास कुछ नहीं बचा, ना कुछ खाने को, ना पीने को, ना पहनने को। अभी जूते गवर्नमेंट इंतज़ामिया की जानब से दिए गए हैं। और ये आप सामने भी घर देख सकते हैं कि जब एक सैलाब मुतासरा शख्स से, फैमिली से हमारी बात हुई, तो मैंने उनसे पूछा कि आपको पता नहीं चला? तो वो कहते हैं कि रात को सोए हुए थे तो पता चला यकदम पानी आ गया। तो फिर वो इनको रेस्क्यू किया गया है। अदारे इस पर बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो मुश्किलात हैं वो कुदरती तौर पे हज़ारों एकड़ फसलें हैं, इतना बड़ा सतलुज है और वहाँ पे पानी आप यहाँ से को आधा किलोमीटर दूर देखें तो दरियाए सतलुज है। तो ये इनके जानवर है, जानवरों को भी मुश्किलात का जो आप देख सकते हैं कि सामना है, चारे के लिए, पानी के लिए। तो ये खेमा बस्तियाँ लगी हुई हैं, सब कुछ डूब गया इनका। तो आज हम यहाँ पे बांध पे विज़िट कर रहे हैं, ये भी एक मुश्किल काम है। 3-4 किलोमीटर का एरिया हमने पैदल विज़िट किया है। क्लोज नहीं हो रहा।